हेलो फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो या आपको शौक है नॉवेल्स, पोइट्री और स्टोरी पढ़ने का, तो आइए हमारे चैनल जीके विद मस्ती संदीप गोयल पर। यहाँ आपको बेहतरीन से बेहतरीन उपन्यास, कहानी और कविताएं मिलेंगी और पढ़ने के लिए काफ़ी ऑडियो बुक्स मिलेंगी। तो अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलिए। इस वीडियो में इंग्लिश ग्रामर के चैप्टर 1 सिंटैक्स का शेष भाग है। रूल 46, ए और एन प्लस सिंगुलर कलेक्टिव नाउन प्लस ऑफ प्लस प्लूरल नाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। अ बंच ऑफ कीज, अ फ्लॉक ऑफ शीप, अ सेट ऑफ कॉम्ब्स, अ क्राउड ऑफ द पीपल, अ सीरीज ऑफ इवेंट्स, An army of soldiers, a class of students, a team of players, a fleet of ships, a pair of shoes, a chain of mountains, a herd of cattle, a galaxy of stars, a band of musicians. Singular verb. Jaise, a herd of oxen is grazing in the field. Herd, singular countable noun. Oxen, plural noun, is singular verb. Correct. A herd of oxen are grazing in the field. Are plural verb. Incorrect. A team of players has come here. Team, singular countable noun. Players, plural noun, has singular verb. Correct. A team of players have come here. Have, plural verb. Incorrect. Rule 47. Furniture, advice, news, information, luggage, baggage, percentage, poetry, knowledge, dirt, dust, traffic, electricity, music, breakage, stationery, scenery, confectionery, pottery, bakery, crockery, behavior, armor, etc. का प्रयोग singular uncountable nouns के रूप में होता है, इसलिए इसके साथ singular verb का प्रयोग होता है। जैसे, the news is true. News, singular uncountable noun, is singular verb. Correct. The news are true. Incorrect. News, singular uncountable noun, are plural verb. All his luggage has been stolen. Luggage, singular uncountable noun, has been singular verb. Correct. All his luggage have been stolen. Have been plural verb. Incorrect. Her knowledge of physics is rich. Is singular verb. Correct. Her knowledge of physics are rich, are plural verb, incorrect. Dhyan dein, with A or an, a furniture, a news, an advice, a luggage, a baggage, a stationery, a poetry, a scenery, a music, a bakery, a pottery, these are all incorrect. With S, ES, IES, furnitures, newses, advices, luggages, baggages, stationeries, poetries, sceneries, musics, bakeries, potteries, all are incorrect. यहां दिए गए nouns का प्रयोग singular और plural sense में होता है। Singular sense में, a piece of information. Right, a piece of informations, incorrect. An item of news, correct. An item of newses, incorrect. A piece of work, correct. A piece of works, incorrect. A heap of rubbish, correct. A heap of rubbishes, incorrect. A speck of dust, correct. A speck of dusts, incorrect. An item of furniture, correct. An item of furnitures, incorrect. A bit of knowledge, correct. A bits of knowledges, incorrect. A piece of luggage, correct. A piece of luggages, incorrect. Pieces of information, correct. Pieces of informations, incorrect. Items of news, correct. Items of newses, incorrect. Pieces of work, correct. Pieces of works, incorrect. Heaps of rubbish, correct. Heaps of rubbishes, incorrect. Specks of dust, correct. Specks of dust,
Incorrect. Items of furniture, correct. Items of furnitures, incorrect. Bits of knowledge, correct. Bits of knowledges, incorrect. Pieces of luggage, correct. Pieces of luggages, incorrect. Rule 48. कुछ ऐसे s ending nouns हैं जो देखने में plural लगते हैं लेकिन singular होते हैं. इनका प्रयोग जब sentence के subject के रूप में होता है तो इनके साथ singular verb का प्रयोग होता है, न कि plural verb का. A. बीमारियों का नाम, measles, mumps, shingles, etc. B. खेल के नाम, billiards, bowls, darts, draughts, dominoes, etc. Page 11. C. देश के नाम, the United States, the United Nations, the Athens, the Philippines, the East Indies, the West Indies, the Wales, etc. D. पुस्तकों के नाम, the Arabian Nights, Arms and the Man, the Rivals, Lamb's Tales from Shakespeare, Sohrab and Rustam, the Lions of the East, etc. E. विषयों के नाम, physics, economics, civics, statistics, mathematics, ethics, gymnastics, athletics, politics, tactics, phonetics, linguistics, etc. जैसे A. Measles is a dangerous disease. Is singular verb. Correct. Measles are a dangerous disease. Are plural verb. Incorrect. B. Billiards is not a popular game. Is singular verb. Correct. Billiards are not a popular game. Are plural verb. Incorrect. C. The United States has a big army. Has singular verb. Correct. The United States have a big army. Have plural verb. Incorrect. D. The Lions of the East is a nice book. Is singular verb. Correct. The Lions of the East are a nice book. Are plural verb. Incorrect. E. Physics is not an easy subject. Is singular verb. Correct. Physics are not an easy subject. Are plural verb. Incorrect. Note, first, without S ending देश के नाम के साथ भी singular verb का प्रयोग होता है, जैसे, India is a big country. India are a big country. Incorrect. Second, यदि किसी देश के नाम का प्रयोग उस देश के खेल के टीम का बोध कराने के लिए हो, तो plural verb का प्रयोग होता है, जैसे, Australia have defeated India in the World Cup. Correct. Australia has defeated India in the World Cup. Incorrect. Third, विषयों के नाम के पहले the और possessive adjectives का प्रयोग होने पर इसे plural माना जाता है तथा इसके साथ plural verb का प्रयोग होता है. लेकिन इसका अर्थ बदल जाता है, जैसे His mathematics are poor. Correct. His mathematics is poor. Incorrect. The physics of Mohan are good. The physics of Mohan is good. Incorrect. ध्यान दें, his और the plus mathematics, गणितीय हिसाब. His और the plus physics, भौतिकी हिसाब. His और the plus economics, आर्थिक तथ्य. His और the plus statistics, सांख्यिकीय आंकड़ा. Rule 49. Wages का प्रयोग बाइबल में पनिशमेंट के अर्थ में किया गया है. इस अर्थ में इसे सिंगुलर माना गया है तथा इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग हुआ है, जैसे द वेजेस ऑफ सिन इज डेथ. पाप का दंड मृत्यु होता है. लेकिन आजकल भाषा में वेजेस का प्रयोग चार्जेस फॉर द लेबर यानी पारिश्रमिक के अर्थ में होता है. इसे प्लूरल माना जाता है तथा इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है, जैसे His wages are very low. Correct. His wages is very low. Incorrect. Rule 50. Jury, mob, council, committee, audience, crowd, family, assembly, army, team, class, government, herd, public, crew, etc. से समूह का बोध हो तो इसे singular collective noun माना जाता है तथा इसके साथ singular verb का प्रयोग होता है. इसके लिए सिंगुलर प्रोनाउन
इट इट्स इटसेल्फ का प्रयोग होता है, जैसे द ज्यूरी वॉज यूनानिमस इन इट्स डिसीजन. द ज्यूरी सिंगुलर काउंटेबल नाउन, वॉज सिंगुलर वर्ब, करेक्ट. द ज्यूरी वर यूनानिमस इन इट्स डिसीजन. द ज्यूरी सिंगुलर काउंटेबल नाउन, वर प्लूरल वर्ब, इनकरेक्ट. द आर्मी हैज डिसाइडेड टू डिसोबे इट्स कमांडर. द आर्मी सिंगुलर काउंटेबल नाउन, हैज सिंगुलर वर्ब, करेक्ट. द आर्मी हैव डिसाइडेड टू डिसोबे इट्स कमांडर. द आर्मी सिंगुलर काउंटेबल नाउन, हैव plural verb, incorrect. Note, a body of persons who swear to give a true decision, jury, abhinirnayak or jury. Note, lekin jab diye gaye noun se alag alag vyaktiyon ya sadasyon ka bodh ho, to ise plural mein istemal kiya jata hai, tatha iske saath plural verb ka prayog hota hai. Iske liye plural pronoun they, them, their, themselves ka prayog hota hai. Jaise, The jury were divided in their opinions. Jury ke pratyek sadasya were plural verb. Correct. The jury was divided in their opinions. The jury was singular verb. Incorrect. The committee were divided in their opinions. Samiti ke sadasya were plural verb. Correct. The committee was divided in their opinions. Was singular verb. Incorrect. Rule 51. Means का अर्थ method, process, तरीका, साधन, उपाय होता है. इस अर्थ में इसका प्रयोग singular और plural दोनों में होता है, तथा इसके साथ क्रमशः singular और plural verb का प्रयोग होता है. जैसे This means of travelling is not fit for me is singular verb. These means of travelling are not fit for me, plural verb. Note, लेकिन मीन्स का अर्थ आय का साधन या स्रोत या धन संपत्ति भी होता है. इस अर्थ में इसका प्रयोग प्लूरल में होता है, तथा इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है, न कि सिंगुलर वर्ब का. जैसे हिज मीन्स आर वेरी स्मॉल मीन्स प्लूरल नाउन आर प्लूरल वर्ब, करेक्ट. उसकी आमदनी बहुत कम है. हिज मीन्स इज वेरी स्मॉल मीन्स प्लूरल नाउन इज सिंगुलर वर्ब, इनकरेक्ट. रूल 52. यहां दिए गए टेबल का अध्ययन सावधानी से करें. नाउन्स 1. हेयर, साधारण अर्थ बाल या केश. अनकाउंटेबल सिंगुलर वर्ब, सिंगुलर वर्ब. 2. ग्लास शीशा, अनकाउंटेबल सिंगुलर वर्ब, सिंगुलर वर्ब. 3. ब्यूटी खूबसूरती या सुंदरता, सिंगुलर सिंगुलर वर्ब. 4. क्लॉथ कपड़ा, सिंगुलर सिंगुलर वर्ब. 5. फोर्स शक्ति या ताकत, सिंगुलर सिंगुलर वर्ब. 6. मैरिज शादी या विवाह, सिंगुलर सिंगुलर वर्ब. पेज 12. जैसे 1. हर हेयर इज ब्लैक, हेयर सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन इज सिंगुलर वर्ब, करेक्ट. हर हेयर्स आर ब्लैक, हेयर्स सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आर प्लूरल वर्ब, इनकरेक्ट. लेकिन हेयर का प्रयोग विशेष अर्थ में काउंटेबल नाउन के रूप में होता है. इसके पहले जरूरत के मुताबिक अ, वन, टू, थ्री का प्रयोग होता है. काउंटेबल नाउन के रूप में इसके साथ एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है, अतः इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है. जैसे 4 हेयर्स ऑन हर हेड आर ग्रे, हेयर्स प्लूरल काउंटेबल नाउन आर प्लूरल वर्ब, करेक्ट. 4 hairs on her head is grey. Is singular verb? Incorrect. 2. Glass is uncountable. Glass, singular uncountable noun, is singular verb. Correct. Glass are uncountable. Glass, single uncountable noun, are plural verb. Incorrect. Lekin, ग्लास का प्रयोग ग्लास के अर्थ में काउंटेबल नाउन के रूप में होता है. इसके पहले ए का प्रयोग होता है, तथा इसमें ईएस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है. अर्थानुसार सिंगुलर और प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है. जैसे अ ग्लास इज ऑन द टेबल, अ ग्लास सिंगुलर काउंटेबल नाउन इज सिंगुलर वर्ब,
Correct. Two glasses are on the table. Two glasses, plural countable noun, are plural verb. Correct. Glasses का विशेष अर्थ चश्मा होता है. इस अर्थ में इसे हमेशा plural माना जाता है, क्योंकि इसका दो भाग होता है. अतः इसके साथ plural verb का प्रयोग होता है, जैसे His glasses are new. Glasses, plural noun, are plural verb. Correct. His glasses is new. Glasses, plural noun, is singular verb. Incorrect. 3. The beauty of Veena is incomparable. Beauty, singular uncountable noun, is singular verb. Correct. The beauty of Veena are incomparable. The beauty, singular uncountable noun, are plural verb. Incorrect. लेकिन beauty का विशेष अर्थ खूबसूरत, सुंदर, अच्छा व्यक्ति, स्त्री, वस्तु, नमूना, गुण, लक्षण होता है. इस अर्थ में इसे countable माना जाता है तथा IES जोड़कर plural बनाया जाता है. इसके साथ अर्थानुसार singular और plural verb का प्रयोग होता है, जैसे A beauty was waiting for you. A beauty, एक सुंदर स्त्री, singular countable noun, was singular verb. Correct. Two beauties were waiting for you. दो सुंदर स्त्री, plural countable noun, were plural verb. Correct. Fourth, this cloth is very attractive. Cloth, कपड़ा, singular countable noun, is singular verb. Correct. लेकिन clothes का प्रयोग वस्त्र के अर्थ में plural noun के रूप में होता है, अतः इसके साथ plural verb का प्रयोग होता है, जैसे His clothes are old. Clothes, plural noun, are plural verb. Correct. His clothes is old. Clothes, plural noun, is singular verb. Incorrect. 5. The force of will is above all. Force, singular uncountable noun, is singular verb. Correct. लेकिन forces का प्रयोग तीनों सेनाओं, जल, थल, वायु के लिए होता है. ये plural countable होता है. इसके साथ plural verb का प्रयोग होता है, जैसे 2000 forces have been sent to Kashmir. Forces, plural countable noun, have been plural verb. Correct. 6. Marriage is a turning point of life. Marriage, singular uncountable noun, is singular verb. लेकिन marriage का प्रयोग विवाहोत्सव के अर्थ में countable noun के रूप में होता है. इसमें s जोड़कर plural बनाया जाता है तथा इसके साथ plural verb का प्रयोग होता है, जैसे A marriage was arranged between Ajit and Rekha. A marriage, singular countable noun, was singular verb. Two marriages were arranged in my village last year. Two marriages, plural countable noun, were plural verb. Correct. Rule 53. As, so, neither, nor के बाद verb का प्रयोग इसके बाद प्रयुक्त subject के number तथा person के मुताबिक होता है. जैसे Shweta is a singer. As is her sister. Is singular verb, her sister singular subject. He wants to help you, so do I. Do plural verb, I singular subject. I do not like her, neither does he. Does singular verb, he singular subject. My father does not help me, nor does my brother. Does singular verb, my brother singular subject. Rule 54. Noun plus of plus noun का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो of के पहले प्रयुक्त नाउन के नंबर तथा पर्सन के मुताबिक वर्ब का प्रयोग होता है, जैसे The students of this class are hard working. Students, plural noun, are plural verb. Correct. The students of this class is hard working. Students, plural noun, is singular verb. Incorrect. Rule 55. A, 1, 2, 3, 4, plus dozen, hundred, thousand, etc., plus plural noun का प्रयोग sentence के subject के रूप में हो, तो इसके साथ plural verb का प्रयोग होता है, जैसे, 2 dozen pencils are here. Correct. 2 dozen pencils is here. Incorrect. 500 boys study in St. Xavier School. Correct. 500 boys studies in St. Xavier School. Incorrect. Note, first, two dozens,
फाइव हंड्रेड्स, सिक्स थाउजेंड्स, अ डजन्स, अ हंड्रेड्स, अ थाउजेंड्स, ऑल आर इनकरेक्ट। यहाँ दिए गए एक्सप्रेशंस और फ्रेजेस गलत हैं, क्योंकि डजन, हंड्रेड, थाउजेंड एटसेट्रा का प्रयोग सिंगुलर फॉर्म में होता है। इसमें एस सामान्यतः जोड़कर प्लूरल नहीं बनाया जाता है। सेकेंड, डजन, हंड्रेड, थाउजेंड एटसेट्रा यूनिट्स का प्रयोग प्लूरल फॉर्म में किया जाता है, लेकिन इसका अर्थ बदल जाता है। जैसे थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स हैव पास्ड, हैव प्लूरल वर्ब। करेक्ट, थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स हैज पास्ड, हैज सिंगुलर वर्ब। इनकरेक्ट, डजन्स ऑफ बनानास हैव बीन बॉट, हैव बीन प्लूरल वर्ब। करेक्ट, डजन्स ऑफ बनानास हैज बीन बॉट, सिंगुलर वर्ब। इनकरेक्ट। रूल 56, पीपल, पुलिस, कैटल, शीप, डियर, पेजेंट्री, जेंट्री, पोल्ट्री, कैवलरी का प्रयोग प्लूरल नाउन के रूप में होता है। इनका प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में होने पर इनके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे द पुलिस आर चेजिंग द थीव्स, द पुलिस प्लूरल नाउन, आर प्लूरल वर्ब। करेक्ट। पेज 13, द पुलिस इज चेजिंग द थीव्स, द पुलिस प्लूरल नाउन, इज सिंगुलर वर्ब। इनकरेक्ट। नोट, फर्स्ट, पीपल का अर्थ जब लोग होता है तो इसे प्लूरल माना जाता है। इस अर्थ में एस जोड़कर प्लूरल नहीं बनाया जाता है। जैसे द पीपल ऑफ बिहार आर लेबोरियस। करेक्ट, द पीपल्स ऑफ बिहार आर लेबोरियस। इनकरेक्ट, द पीपल ऑफ बिहार इज लेबोरियस। इनकरेक्ट। सेकेंड, लेकिन पीपल का प्रयोग जब राष्ट्र व जाति के अर्थ में होता है तो इसे काउंटेबल नाउन माना जाता है तथा एस जोड़कर प्लूरल भी बनाया जाता है। जैसे मेनी डिफरेंट पीपल्स लिव इन बिहार। करेक्ट, मेनी डिफरेंट पीपल लिव इन बिहार। इनकरेक्ट। थर्ड, पुलिस का पुलिसेज नहीं होता है, इसका सिंगुलर फॉर्म पुलिसमैन होता है। फोर्थ, पोल्ट्री का अर्थ जब पालतू मुर्गियां या बतख होता है तो इसे प्लूरल माना जाता है। जैसे द पोल्ट्री आर सोल्ड हियर, पोल्ट्री प्लूरल नाउन, आर प्लूरल वर्ब। करेक्ट, द पोल्ट्री इज सोल्ड हियर इज सिंगुलर वर्ब। इनकरेक्ट, लेकिन भाषा में पोल्ट्री का प्रयोग विशेष रूप से भोजन का अर्थ में होता है। इसे सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन माना जाता है तथा इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे पोल्ट्री इज चीप इन पटना। करेक्ट, पोल्ट्री आर चीप इन पटना। इनकरेक्ट। रूल 57, सीजर्स, ट्राउजर्स, पायजामाज, टोंग्स, पैंट्स, स्पेक्टिकल्स, ग्लासेस एटसेट्रा का प्रयोग प्लूरल नाउन के रूप में होता है, क्योंकि इसके दो भाग होते हैं, अतः इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे हिज स्पेक्टिकल्स हैव बीन फ्रेम्ड, स्पेक्टिकल्स प्लूरल नाउन, हैव बीन प्लूरल वर्ब। करेक्ट, हिज स्पेक्टिकल्स हैज बीन फ्रेम्ड, स्पेक्टिकल्स प्लूरल नाउन, has been singular verb. Incorrect. लेकिन a pair of का प्रयोग उपरोक्त plural noun के पहले हो तो इसे singular माना जाता है तथा इसके साथ singular verb का प्रयोग होता है। जैसे a pair of trousers are new. Incorrect. A pair of trousers is new. Correct. Rule 58. The following, the undersigned, the former, द लैटर का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो इसके बाद या पहले जिसके लिए इन शब्दों का प्रयोग हुआ है प्रयुक्त नाउन के नंबर तथा पर्सन के मुताबिक वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे नंबर वन, द फॉलोइंग इज द वेदर रिपोर्ट इज सिंगुलर वर्ब, वेदर रिपोर्ट सिंगुलर नाउन। करेक्ट। टू, द फॉलोइंग आर द नेम्स ऑफ द स्टूडेंट्स आर प्लूरल वर्ब, द स्टूडेंट्स प्लूरल नाउन। करेक्ट। थर्ड, भावना एंड रीमा आर ब्यूटिफुल गर्ल्स बट द फॉर्मर इज मोर ब्यूटिफुल दैन द लैटर, द फॉर्मर सिंगुलर सब्जेक्ट इज सिंगुलर वर्ब। करेक्ट। यहां दिए गए एग्जाम्पल एक में द फॉलोइंग का प्रयोग वेदर रिपोर्ट के लिए हुआ है। वेदर रिपोर्ट सिंगुलर है, इसलिए द फॉलोइंग के साथ सिंगुलर वर्ब इज का प्रयोग हुआ है। एग्जाम्पल टू में द फॉलोइंग का प्रयोग स्टूडेंट्स के लिए हुआ है। स्टूडेंट्स प्लूरल है, इसलिए द फॉलोइंग के साथ प्लूरल वर्ब आर का प्रयोग हुआ है। एग्जाम्पल थ्री, द फॉर्मर का प्रयोग भावना के लिए हुआ है। भावना सिंगुलर है, इसलिए द फॉर्मर के साथ सिंगुलर वर्ब इस का प्रयोग हुआ है।
नोट फॉर्मर लैटर फॉलोइंग तथा अंडरसाइन में एस जोड़कर प्लूरल नहीं बनाया जाता है. रूल 59. जिस नाउन के लिए एज फॉलोज एज रिगार्ड्स एज कंसर्न्स का प्रयोग होता है उसी नाउन के नंबर तथा पर्सन के मुताबिक वर्ब का प्रयोग होता है. जैसे हर डिटेल्स आर एज फॉलोज. डिटेल्स प्लूरल नाउन आर प्लूरल वर्ब करेक्ट. हर डिटेल्स इज एज फॉलोज इनकरेक्ट. द ओल्ड रेट्स आर एज फॉलोज. रेट्स प्लूरल नाउन आर प्लूरल वर्ब करेक्ट. द ओल्ड रेट्स इज एज फॉलोज इज एज इनकरेक्ट. ध्यान दें एज फॉलो एज रिगार्ड और एज कंसर्न गलत हैं. रूल 60. नाउन प्लस एपोस्ट्रोफी एपोस्ट्रोफीज एस प्लस नाउन और नाउन प्लस एपोस्ट्रोफी एपोस्ट्रोफी एस प्लस नाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो प्रयुक्त लास्ट नाउन के नंबर तथा पर्सन के मुताबिक वर्ब का प्रयोग होता है. जैसे राम्स बुक इज रेड. बुक सिंगुलर नाउन इज सिंगुलर वर्ब करेक्ट. राम्स बुक्स आर रेड. बुक्स प्लूरल नाउन आर प्लूरल वर्ब करेक्ट. द बॉयज हॉस्टल इज वेरी अट्रैक्टिव. हॉस्टल सिंगुलर नाउन इज सिंगुलर वर्ब करेक्ट. द बॉयज बी ओ वाई एस एपोस्ट्रोफी हॉस्टल आर वेरी अट्रैक्टिव. हॉस्टल सिंगुलर नाउन आर प्लूरल वर्ब इनकरेक्ट. विमेन्स कॉलेज डब्ल्यू ओ एम ई एन एपोस्ट्रोफी एस इज फेमस इन बिहार. कॉलेज सिंगुलर नाउन इज सिंगुलर वर्ब करेक्ट. विमेन्स कॉलेज आर फेमस इन बिहार. कॉलेज सिंगुलर नाउन आर प्लूरल वर्ब इनकरेक्ट.